चलिए भैया। इसका एग्जॉस्ट एससी प्रोजेक्ट और साथ ही साथ एफ्रोफोबिक का जो चलता है साथ में मज़ा आ जाता है A1। हम चलाने वाले हैं R15M जिसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है, और भैया चलाने वाले हैं ड्यूक 200, इसमें भी एग्जॉस्ट लगा हुआ है। हेलो दोस्त, आ वेरी गुड मॉर्निंग। तो आप लोग कैसे हो? आई होप अच्छे होंगे। हम भी एकदम मस्त बिंदास सेक्स और जिंदाबाद। तो अभी मेरे साथ है, देख सकते हो, बाइक R15M, और ये बाइक में एग्जॉस्ट लगा हुआ है। तो इसका भी आवाज़ हम सुनाएंगे, क्या एग्जॉस्ट लगा हुआ है और किस कंपनी का लगा हुआ है एंड कैसा आउटपुट आता है। और अभी हम लोग के पास एक और बाइक है जो कि ये ड्यूक, जो वहाँ पे अभी शूट हो रहा है, तो उसका भी आवाज़ सुनाएंगे, चला के दिखाएंगे कि कैसा आवाज़ आता है। दोनों में कंपेयर करके दिखाएंगे कि कैसा, किसका लाउड है एंड किसका कितना साउंड आता है और किस में ज़्यादा मज़ा आता है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा और अभी मजा आएगा ना वीडियो। हम जल्दी से वीडियो ये शूट करते हैं एंड दिखाते हैं आप लोगों को। शुरू करो प्रोग्राम। तो अभी R1M को स्टार्ट करते हैं, आइडल में इसका आवाज़ सुनाते हैं। अभी न्यूट्रल कर लेते हैं इसको। न्यूट्रल हो गया। तो ये इसका आइडल में साउंड है, आइडल में इसका साउंड है। ये टॉपिक का लगा हुआ है, टॉपिक का लगा हुआ है। और इसको हम हल्का से याद देते हैं, हल्का से देते हैं, फुल देते हैं। तो भाई साउंड तो इसका काफ़ी ज़्यादा है, लाउड। तो इससे हम लोग कंपेयर करेंगे कि ड्यूक से ज़्यादा साउंड है कि नहीं है। तो बस वो अभी हम लोग के पास आने ही वाला है। और भाई इसका जो साउंड है ना, A1 साउंड है। और अभी हम पतियातू में संडे राइड करने के लिए आए हुए हैं। क्या सही साउंड है। अभी हम इसको चला के दिखाएंगे कि कैसे इसका साउंड आउटपुट है और कितना मज़ा आता है। और ये बाइक है मिस्टर किशन का, तो इनका भी यूट्यूब चैनल है, हम लिंक दे देंगे और साथ ही साथ डिस्प्ले हो जाएगा कि इनका यूट्यूब चैनल का नाम क्या है। तो सामने में भी लिखवा लेंगे। सामने में भी लिखवा लेंगे। तो कौन सा एग्जॉस्ट लगवाएं? एफ्रोफोबिक है, R1M का रेप्लिका है, जो R1M में आता है ना। हाँ, उसी का। कितना लग गया था आपको? 9K, मतलब ऑलमोस्ट 9K लग गया। ये बताएं कि 9K लगा है, ऑलमोस्ट 9K लग ही गया लगवाने के साथ। और ये फुल सिस्टम है। बेंड पाइप इसका अलग से आता है, बेंड पाइप का अलग से 2400 रुपये लगा है। एंड ये जो एग्जॉस्ट है इसका ऑलमोस्ट 51-52 आसपास लगा हुआ है। मतलब पाइप की मान के चलो मोटा मोटी। और वो बेंड पाइप है वो 2400 का है। तो भाई अभी हम चलाने वाले हैं R15M जिसमें एग्जॉस्ट लगा हुआ है, और भैया चलाने वाले हैं ड्यूक 200, उसमें भी एग्जॉस्ट लगा हुआ है। तो आवाज़ सुनो भाई, कितना आतंक होने वाला है, आतंक मचेगा अभी। तो अभी हम चलाने वाले R1M और भैया चलाएंगे ड्यूक 200। एससी प्रोजेक्ट इसमें लगा हुआ है, और भाई हाँ, इसमें एफ्रोफोबिक लगा हुआ है। तो भैया का भी यूट्यूब चैनल है, वो हम बता देंगे कौन सा है, वो यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा होगा। तो चलिए भैया। लाउड साउंड भाई साहब, पूछो मत। रिएक्शन देखो भाई, पब्लिक रिएक्शन देख रहे हो? पब्लिक मुड़ मुड़ के देख रही है, क्योंकि इतना लाउड साउंड करेगी तो कोई भी पब्लिक मुड़ेगा ही भाई, ऑफ कोर्स है।
पावर नहीं है बाइक पे, चलिए घुमा लीजिए यहाँ से। हाँ दोनों जब चलता है तो कैसा साउंड आता है? बहुत गंदा, कान फाड़ देगा पब्लिक का। बतख है आराम से। भाई साहब इसका आवाज है एक नंबर आवाज। तो कैसा है? एक नंबर। साउंड कैसा लगा? दोनों जब चलता है तो कैसा साउंड आता है? ध्यान लगाता है ना। भाई कान फाड़ दे रहा है भाई। कान छेद देगा ये एग्जॉस्ट। जब दोनों बाइक चल रहा है तो आतंक मच जा रहा। अच्छा बताइए दोनों का साउंड कैसा लगा? सुनाई दिया? पता नहीं ऑडियो आया कि नहीं आया। अलग मजा आया नहीं? खाली आवाज खाली आवाज। तो अभी बताते हैं उसमें क्या लगा हुआ है क्या नहीं लगा हुआ है। तो इसमें लगा हुआ है SG प्रोजेक्ट। कौन सा प्रोजेक्ट लगा हुआ है वो तो नहीं पता, लेकिन प्रोजेक्ट लगा हुआ है SG प्रोजेक्ट का फर्स्ट कॉपी है, ये ओरिजिनल नहीं है। एंड ये बैंड पाइप भी लगा हुआ है, जैसे कि ये देख सकते हो बैंड पाइप भी है, और ये बैंड पाइप अलग से लगा हुआ है, ये प्रोजेक्ट अलग से है। इसका ओवरऑल कॉस्ट आया था 5500, ये था 3000 रुपये का और ये था 2500 का। और ये लगभग एग्जॉस्ट लगा हुआ है 1.5 ईयर से, और इसमें माइलेज अच्छा खासा मिल जाता है। ये नहीं है कि माइलेज कम हुआ है, माइलेज अच्छा मिल जाता है। और भाई ये जो मतलब कि जो बाइक है ना, बाइक अच्छा है, इसमें कोई भी इशू नहीं है। बस इसमें हल्का पिकअप का मेरे को दिक्कत लगा, क्योंकि ये पिकअप हल्का जल्दी नहीं पकड़ पा रहा था, पता नहीं क्यों, कुछ इशू होगा वो मेरे को नहीं आइडिया। लेकिन भाई जो साउंड है ना, दोनों जब एक साथ चलता है ना तो अलग ही मज़ा आता है। दोनों जब एक साथ चलता है तो अलग ही मज़ा आता है। इसका एग्जॉस्ट SG प्रोजेक्ट और साथ ही साथ एफ्रोफोबिक का जो चलता है साथ में, मज़ा आ जाता है A1। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, आई होप अच्छा लगा होगा, पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो पता ही क्या करना है क्या नहीं करना है। तो लेट्स सी, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। टाटा बाय बाय, पीस आउट।